बलूचिस्तान के अमन पर मुल्क दुश्मनों का एक और बुज़दिलाना वार। दहशतगर्दों की मांगी डैम ज़ेर तामीर मनसूबा सबूताज करने की नाकाम कोशिश। 15 दहशतगर्द हलाक, 2 SHO समेत 9 एहलकार शहीद हो गए। भारी असलहा गोला बारूद की मिकदार भी बरामद। कलदम तंजीम के कारिंदों ने मांगी डैम साइट पर तैनात पुलिस एहलकारों पर भारी हथियारों से हमला किया। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। सियासी क़यादत का बलूचिस्तान में डैम साइट पर हमले में शहीद पुलिस एहलकारों को खराज अकीदत पेश। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शहदा के लवाहिकीन से इज़हार हमदर्दी और ताज़ियत। कहा कि हम की खातिर जाने कुर्बान करने वाले शहदा हमारे माथे का झूमर है। लाजवाल कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं कर सकते। ऐसे बुज़दिलाना हमले अमन को सबूताज नहीं कर सकते। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई की कुम में शायान शान नमाज जनाजा अदा। जुलूस जनाजा में करोड़ों अफराद ने शिरकत की। ईरानी कौम अपने शहीद कायद को सलाम अकीदत और अश्क पेश करने के लिए सड़कों पर रही। तेहरान से लेकर कुम तक सड़कों पर गली महल्लों में हर जानिब इंसानों का जमे गफीर रहा। हाथों में सुर्ख परचम उठाए। जुलूस जनाजा के शुरका की जुबान पर मर्ग बर अमरीका, मर्ग बर इसराइल और इंतकाम इंतकाम के नारे बुलंद रखे। फिजाएं नारों की सदाओं से गूंजती रही। शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद अली ख़ामनेई का जुलूस जनाजा कुम शहर की गलियों में रवां दवा। लाखों ईरानी अपने शहीद कायद का आखिरी दीदार करने के लिए सड़कों पर मौजूद। कुम शहर में हर जानिब इंसानों का समंदर। कुम शहर की फिजाएं नारों से गूंजती रहीं। शहीद आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई के अहल खाना के ताबूत भी आखिरी दीदार के लिए जगह जगह ले जाए जा रहे। जुलूस जनाजा के शुरका का हाथों में ईरानी कौमी परचम और सुर्ख झंडे थामे दीवाना वार खिंचे चले आ रहे। अमरीकी सियासी मुबस्सिर और सोशल मीडिया पर्सन जैक्सन हैंकल भी शहीद सुप्रीम लीडर के नमाज जनाजा की कवरेज के लिए ईरान में मौजूद। तेहरान के इनकलाब स्क्वायर से तस्वीर शेयर कर दी। सहूनियत मुखालिफ नारा बुलंद करते हुए ईरान के अवाम के साथ यकजहती का इजहार। तकरीब में शिरकत का मौका फराहम करने पर ईरानी मजहबी शख्सियात जाकिर हुसैन ताहिरी का शुक्रिया भी अदा किया। धमकियां जारी रहीं तो हतमी मुआहदे पर मुज़ाकरात शुरू नहीं होंगे। अपने दस्तखत की इज्जत करें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के सदर ट्रंप के बयानात पर रद्द-ए-अमल। सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी मोहम्मद बाकर ज़ुल्क़दर ने कहा कि ईरानी अवाम से एहतराम के साथ बात करें वरना मुख्तलिफ ज़ुबान में जवाब दिया जाएगा। ईरानी कौम धमकियों की ज़ुबान से नहीं आशना। ईरान के वज़ीर सकाफ़त सैयद अब्बास सालेह ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा, ईरान अपने हुकूक से पीछे नहीं हटेगा। आप मुख्तलिफ कौम का सामना कर रहे, अपनी बेरब्त बातों से मज़ीद रुसवाई ना समेटें। ईरान का अमेरिका और इसराइल के हमलों में शहीद एक एक शहरी के खून का बदला लेने का ऐलान। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने कहा कि तकब्बुर करने वाली ताकतों को अपने इक़दामात की सजा जरूर मिलेगी। अल्लाह का वादा जरूर पूरा होगा। इंतकाम का आखिरी मरहला उस वक्त मुकम्मल होगा जब बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी का ऐलान होगा। पाकिस्तान की सियासी क़यादत बुज़दिल भारत की आबी जहरीत के खिलाफ यकजुबान। चेयरमैन वाबता ने कहा कि एकतरफा सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करना आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। अताउल्लाह तारड़ बोले, मुआहिदा मुअत्तली से भारत को शर्मिंदगी के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ। ख्वाजा आसिफ ने कहा, सिंतास मुआहिदा पाकिस्तान की आबी ग़ज़ाई तवानाई और कौमी सलामती का मामला है। पाकिस्तान हर कीमत पर दिफा करेगा। पानी को सियासी हथियार नहीं बना सकते। बिलाल अज़रकियानी, नाज बलोच, बैरिस्टर अकील मलिक, अज़मा बुखारी, सेनेटर पलवशा खान, मीर ज़ियाउल्लाह लांगू, शर्मिला फारूकी, बैरिस्टर दानियाल, अफनानुल्लाह खान और दीगर का दो टोक मौक़िफ़। सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी के एजाज़ में किर्गिस्तान में बाज़ाब्ता इस्तक़बालिया तकरीब का इनेकाद। किर्गिस्तान के शहर चालपून आता के रुख़ार 2 सकाफ़ती कॉम्प्लेक्स में मुनक़िदा तकरीब में किर्गिस्तान के सदर ने आसिफ ज़रदारी का खैर मक़दम किया। दोनों ममालिक के तराने बजाए गए। सदर पाकिस्तान को किर्गिस्तान अफ़वाज के दस्ते की जानिब से गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। दोनों रहनुमाओं ने वफ़ूद का तारुफ़ कराया।
दहशतगर्द नेतन्याहू का जंगी जनून, जनूबी लबनान में इसराइली फौज के हमले बंद नहीं हो सके। ताज़ा हमलों में मजीद 4 शहरी शहीद। जनूबी लबनान के इलाके अल-अक़ीदा में इसराइली फौज ने एक गाड़ी को निशाना बनाया। स्कूल की प्रिंसिपल, इनकी वालिदा, एक गैर मुल्की घरेलू मुलाजमा और एक शामी शहरी शामिल। तेल की आलमी मंडी में उतार चढ़ाव। सऊदी अरब ने तेल की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। आरामको आइंदा माह एशिया के लिए अपने अरब लाइट खाम तेल की कीमत $11 फी बैरल कम करेगी। ये इलाकाई मयार से $1.5 फी बैरल रियायत पर दस्तयाब होगा। जमात इस्लामी का पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी खत्म करने का मुतालबा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम-उर-रहमान का एक बार फिर FBI पर अरबों के करप्शन का इल्ज़ाम। कहा कि करप्शन और लूट मार की वजह से अवाम पर बोझ पड़ता। पेट्रोल की कीमत 225 रुपये फी लीटर से कम की जानी चाहिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद जम्मू कश्मीर का बर वक्त मुनज़्ज़म और शफाफ इंतखाबात के इनेकात के आज़म का यादा। जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल ने कहा, तमाम मराहिल मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक मुकम्मल किए जाएंगे। उम्मीदवारान को इंतखाबी निशानात अलॉट किए जा चुके। बैलेट पेपर्स की तबात मुकम्मल करके इंतखाबी मवाद बर वक्त पहुँचाया जाएगा। ऑनलाइन हज रजिस्ट्रेशन ड्राइव 15 दिनों में रजिस्टर्ड आज़मीन की तादाद 2.5 लाख से तजावुज़ कर चुकी। हज पोर्टल या मोबाइल ऐप पाक हज के जरिए रजिस्ट्रेशन का अमल नहायत आसानी से मुमकिन। वज़ीर-ए-आज़म के विजन के मुताबिक डिजिटल पाकिस्तान का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर। सॉफ्टवेयर सिस्टम आज़मीन हज और वजारत के दरमियान राबते का आसान जरिया बन चुका। आइंदा 2 रोज़ के दौरान पंजाब के बेशतर अजला में बारिशों का इम्कान। PTM ने अलर्ट जारी कर दिया। बारिशों के बाइस दरियाओं और नदी नालों में तेज़ बहाव का इजाफा मुतवक्किल। शहरियों को नदी नालों, बिजली के खंभों से दूर रहने की हिदायत। बरतानिया को तीसरी हीट वेव का सामना। आइंदा 10 रोज तक बरतानिया में दर्जा हरारत 30 डिग्री तक रहने का इम्कान। रबा हफ्ते के वक्त से टेम्परेचर 34 तक बढ़ने की पेशगोई। 8 से 21 जुलाई तक मिडलैंड्स, मशरकी और जनूबी इंग्लैंड के लिए एम्बर अलर्ट की वार्निंग भी जारी। नॉर्थन इंग्लैंड के लिए येलो वार्निंग जारी कर दी गई। चीन में गर्मी का तोड़, मसनूई बारिश का सिस्टम नस्ब कर दिया गया। चीन के शमाली सूबे शांसी के शहर योंगचियांग में बुलंदोबाला रिहायशी इमारतों की छतों पर खास कूलिंग सिस्टम नस्ब। रूफटॉप रेन का नाम दे दिया गया। अनोखे कूलिंग सिस्टम की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद यूरोप और अमेरिका समेत मुख्तलिफ ममालिक के सारिफीन भी हैरान। वेनेजुएला ज़लज़ले में हलाकतों की तादाद में इजाफा जारी। 3000 से 500 से बढ़ चुकी। 30,000 रेस्क्यू एहलकार इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। 17,000 के करीब अफराद जख्मी हो चुके। हज़ारों अफराद लापता। मलबे की तलाश में मसरूफ लाखों बेघर अफराद की रिहाइश और खुराक के लिए आर्जी इंतजाम भी किए जा रहे। और फीफा वर्ल्ड कप 2026 में अपसेट्स का सिलसिला भी जारी। रोनाल्डो आखिरी वर्ल्ड कप यादगार बनाने में नाकाम। स्पेन से शिकस्त। पुर्तगाल टूर्नामेंट से बाहर। बेल्जियम ने अमेरिका को 4-1 से बदतरीन शिकस्त देकर इवेंट से बाहर करके खुद को क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। स्पेन और बेल्जियम क्वार्टर फाइनल में मद्दे मुकाबिल होंगे।